भाई कुछ भी कहो, टॉयज कार के अंदर जो मॉडिफिकेशन होता है उसकी बात अलग होती है। उसके अंदर हर चीज को हम मॉडिफाई कर सकते हैं, यहाँ तो नहीं लेकिन जहाँ कर सकते हैं वहाँ कर सकते हैं। फिलहाल ये देखते हैं कि आज क्या मॉडिफाई करने वाला है। गाड़ी एक नंबर है। ओहो, टायर चेंज कर रहा है बंदा इसके। सारे टूल्स अलग से आते हैं। क्या बात है भाई। अरे भाई साहब सुपर। चारों के चारों टायर इसने यही लगा दिए हैं। भाई इसको खोलने से डर नहीं लगता क्या तेरे को? अरे तेरी बस यार, मेरे साथ ये चीज़ें सारी ऐसे आती होंगी कि हाँ इनको मॉडिफाई कर सकते हैं कैसे भी। भाई बस में चलाने के लिए क्या बात है, एक नंबर पर।